मेरा नाम शफीनाज बानो है। तो मुझे बहुत सालों से डस्ट एलर्जी का प्रॉब्लम था। तो गले में इचिंग और ये एकदम छींके और खांसी ज़्यादा हो रही थी सुबह शाम, और कभी हाथ पानी में हाथ लगाऊंगी तो भी हो रहा था। तो हम गूगल में सर्च करके इधर हेल्थ ग्लोबल होम्योपैथी पे आए। इधर मैडम ना बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दिया। 1 साल का ट्रीटमेंट था, मैं 6 महीने अब तक ख़त्म हुआ है। तो इतने में ही मुझे अच्छा रिजल्ट मिला है। कम्प्लीटली 80% तक मुझको अभी कम हुआ है, कम्प्लीटली कम हुआ है। मुझे बहुत खुशी हुई इधर आके।